हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका सेल्फ रिपेयर गुरुजी। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कोई भी अगर डैमेज थ्रेड है तो उसे आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे ये गियर पैडल है और इसका जो इंटरनल थ्रेड है यहाँ पे ये डैमेज हो गया है। और यहाँ पे ये जो बोल्ट है ये भी डैमेज हो गया है। एक्चुअली इसका जो इंटरनल थ्रेड है यही डैमेज है। और कोई भी नया बोल्ट भी आप अगर इसमें लगाएंगे तो ये अंदर तक नहीं जाता है और वो डैमेज हो जाता है। मैंने इसे ट्राई किया, ठीक है, तो ये अंदर डैमेज्ड है और अंदर तक ये नहीं जाता है। इसका इंटरनल थ्रेड डैमेज है। तो इस तरह का अगर कंडीशन आ जाए तो आप क्या करेंगे? तो ये अगर कंप्लीट अगर आप ये पार्ट खरीदने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली मिलेगा आपको। और इसमें सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये गियर पैडल सही है, बट इसमें प्रॉब्लम यही है कि इसका थ्रेड डैमेज हो गया है। तो अगर इसका इंटरनल थ्रेड अगर हम लोग रिपेयर कर दें तो ये बेस्ट रहेगा और ये फिर से बैक टू न्यू हो जाएगा। तो थ्रेड रिपेयर करने के लिए एक टैप आता है। ये एक टूल होता है, बहुत ही रिजनेबल रेट में आता है। ये मैंने नंबर पे डिपेंड करता है, नंबर टू नंबर इसका कॉस्ट करता है। ये मैंने लिया है 60 रुपीज़ का और इसमें सेट आता है। तो इस टैप के हेल्प से आप कोई भी थ्रेड को रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो टैप आता है वो सिंगल भी आता है और इसमें सेट भी आता है। टैपर, प्लग और बॉटम तीन होता है। इसका डिटेल मैं किसी और वीडियो में कवर करूँगा। अभी मैं सिंपली आपको बता रहा हूँ कि आप इसके थ्रेड को कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे तीन का सेट है। ये है टैपर, ये है प्लग और ये है बॉटम। तो यहाँ पे जो ऑलरेडी थ्रेड है और उसमें हम लोग को करेक्ट करना है। तो किसी का भी आप यूज़ करें, मैं यहाँ पे बॉटम का यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सबसे इजी मेथड है कि आप थ्रेड इसका पिच अगर आपको चेक करना है तो दोनों थ्रेड को आप मैच कीजिए इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए कम्प्लीटली मैच कर रहा है इसका पिच। आप ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे तो थ्रेड डैमेज है, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये कम्प्लीटली मैच कर रहा है। तो ये इसके लिए बेस्ट है। अगर आपका पिच मैच नहीं करेगा तो आप थ्रेडिंग कर देंगे तो ये बोल्ट नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक तो ये ईजिली जा रहा है, ठीक है, बट इसके बाद ये अंदर नहीं जा रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है। तो यहाँ पे ये देखिए ये टैप का हैंडल रहता है। इस तरह से आप इसको होल्ड करके इसको आपको रिथ्रेडिंग इसमें करना है इस तरह से, ठीक है। ये देखिए आपको रिथ्रेडिंग इसमें करना है इस तरह से। ये थ्रेडिंग आपका होता चला जाएगा। बीच में थोड़ा थोड़ा आप लुब्रिकेटिंग फ्लूइड का भी यूज़ कीजिए और इसको आप इस तरह से रिथ्रेड कर सकते हैं। ये देखिए जैसे जैसे ये अंदर जा रहा है फ्री होता चला जा रहा है। ये देखिए इसका रिथ्रेडिंग हो रहा है अच्छे से और ये अभी कम्प्लीटली फ्री हो गया है, इसका थ्रेड सही हो गया। तो इसे हम लोग रिटर्न कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए ये बाहर आ जाएगा। तो इसका थ्रेड अब रिपेयर हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें एक न्यू बोल्ट लगाएंगे। ये इसका ऑलरेडी थ्रेड डैमेज है, अगर ये हम लोग इसमें यूज़ करेंगे तो फिर से ये थ्रेड डैमेज हो जाएगा। तो इसे हम लोग यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम लोग न्यू बोल्ट का यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये न्यू बोल्ट हम लोग यूज़ करेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से, और ये देखिए कितना ईजिली अंदर जा रहा है क्योंकि ये फ्रेश थ्रेड है, कोई भी इसमें डैमेज नहीं है। और इसका हम लोग यूज कर सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, और ये स्लिप नहीं करेगा या अंदर जाने में प्रॉब्लम नहीं होगा। ये बहुत ही परफेक्ट हो गया। और इसे आप टाइट करके देखें, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कम्प्लीटली परफेक्ट है, अच्छे से टाइट हो रहा है ये। तो ये बैक टू न्यू हो गया है। तो जहाँ हम लोग ये कंप्लीट कंपोनेंट को न्यू परचेज करते और बहुत कॉस्टली हो जाता, वहाँ पे इस छोटे से टैप के हेल्प से
हमने इसके थ्रेड को रिपेयर कर लिया और ये हमारे यूज़ में आ गया। तो इसी तरह से आप टैप का यूज कर सकते हैं थ्रेड को रिपेयर करने के लिए, और इंटरनल एक्सटर्नल दोनों थ्रेड को रिपेयर किया जाता है। इस टॉपिक पे आप अगर कंप्लीट वीडियो देखना चाहते हैं इस टैप्स के बारे में, उसके बाद डाई के बारे में, डाई एक्चुअली एक्सटर्नल थ्रेड के लिए होता है और टैप इंटरनल थ्रेडिंग के लिए। तो अगर ये कंप्लीट वीडियो आप देखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बताइए, मैं आपके लिए बनाऊंगा। तो कभी भी अगर आपका थ्रेड डैमेज हो तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। जनरली जो आपका ऑटोमोबाइल्स होता है उसमें कुछ भी अल्मुनियम पार्ट्स रहा तो उसमें डैमेज होता है थ्रेड बहुत बार, तो उसको आप रिपेयर कर सकते हैं। और ये जो टैप मैंने बताया है, ये जो साइज़ है ये जनरली बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अगर एक दो भी आपने परचेज़ कर लिया, एक दो साइज़ का, 10 नंबर का, 12 नंबर का, तो ये काम में आता है बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। और नेक्स्ट टाइम आपके व्हीकल में या किसी और होम अप्लायंसेस में आपका थ्रेड अगर डैमेज हो जाता है तो आप उस कंपोनेंट को रिपेयर कर सकेंगे, उसके थ्रेड को रिपेयर कर सकेंगे। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक किए, अपने दोस्तों में शेयर किए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किए। वो कम्प्लीटली फ्री है। उससे ये फ़ायदा होगा कि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगा और आप उसे सबसे पहले देख सकेंगे। एंड एट लास्ट थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।